अल्लाह ने इन परिंदों को ऐसी आवाज से दी है जो आपको हैरान कर देगी। नंबर 1 हॉर्न्ड स्क्रीमर। इसकी आवाज सुनकर आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई गधा जोर जोर से चिल्ला रहा हो। नंबर 2 ब्लैक कॉलर्ड स्टार्लिंग। इस पक्षी की आवाज ऐसी है जैसे कोई छोटा बच्चा जोर जोर से रो रहा हो। नंबर 3 लायर बर्ड। ये परिंदा तो मिमिक्री का उस्ताद है। गाड़ी का हॉर्न, कैमरे का क्लिक या किसी और परिंदे की आवाज सबकी नकल कर सकता है। नंबर 4 ऑस्ट्रेलियन बस्टर्ड। इस पक्षी की आवाज इतनी गहरी और भारी है ये सुनकर ऐसा लगता है जैसे कोई शेर दहाड़ रहा हो। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।